बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि जब कोई हमें याद करता है तो हमें हिचकी आती है। डॉक्टरों का इस बारे में कुछ और ही कहना है। वैसे इंसान ज़्यादा से ज़्यादा कितने मिनट या कितने घंटे हिचकी से परेशान हो सकता है? कम से कम 1-2 मिनट और ज़्यादा से ज़्यादा 1 घंटा। पर इस दुनिया में एक शख्स ऐसा भी है जिसने 68 ईयर्स तक यानी 68 साल तक हिचकी लेने का रिकॉर्ड बनाया है और उसके लिए उसका नाम गिनेस बुक वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी लिखा गया। ये अलग बात है कि ये रिकॉर्ड उसने मजबूरी में बनाया था। उस शख्स का नाम है चार्ल्स ओसबोर्न। उसकी ये रिकॉर्ड तोड़ हिचकी एक हादसे के बाद शुरू हुई थी, जब वो एक बहुत भारी सूअर को उठाने की कोशिश कर रहा था। उसके बाद उसकी हिचकी शुरू हो गई और वो हर 1 मिनट में औसतन 30 बार हिचकी लेता था। पूरे 68 साल उसने तकरीबन 43 करोड़ से भी ज्यादा बार हिचकी ली और लेता रहा। कोई डॉक्टर उसका इलाज नहीं कर सका। फिर उसके मरने के 1 साल पहले अपने आप उसकी हिचकी बंद हो गई। उसकी हिचकी सन 1922 से शुरू हुई और सन 1990 में खत्म हुई। दूसरा रिकॉर्ड बनाया था ब्रिटेन के एक सिंगर क्रिस्टोफर सैंड्स ने। उसकी हिचकी 27 महीने तक चली और उसने तकरीबन 1 करोड़ बार हिचकी ली।